अगली बार छींक रोकने से पहले ये वीडियो जरूर देख लेना। सुनने दरअसल से जब वीडियो हमें देख छींक लेना। आती है जब तो हमें उससे छींक जस्ट आती है, पहले हमारी जिस छाती पहले और सिर में छाती बहुत और ज्यादा सिर प्रेशर में बढ़ जाता है, प्रेशर बढ़ ताकि जाता हमारी है, नाक में ताकि मौजूद नाक डस्ट में मौजूद पार्टिकल्स डस्ट वगैरह इस पार्टिकल प्रेशर के साथ बाहर निकल जाए। बाहर लेकिन निकल अगर हम जाए। छींक रोकने की कोशिश छींक करते रोकने हैं तो ये करते बढ़ा हैं, हुआ प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जिससे रह कभी जाता कभार है। छोटी कभी मोटी कभार परेशानी छोटी जैसे मोटी कान के परेशानी, पर्दे फटना, गले कान में के पर्दे छेद, फटना, फेफड़े गले में कोलैप्स छेद, होना, आंख और नाक की होना, नसें आँख फटना में वगैरह हो सकती फटना है। इसीलिए होती कभी है। छींक रोकनी नहीं कभी चाहिए, छींक नहीं बल्कि रोकनी आने के चाहिए। बाद कहना चाहिए कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह।